ट्रेन में वीडियो नहीं बना सकते, इसे सोचे कि क्या ही ब्लॉग शूट करते हैं, पहुंच जाते हैं पहले घर सुख शांति से। लेकिन ऐसा कांड हो गया हम लोग के साथ कि हमको ब्लॉग शूट करना ही पड़ा। ऐसा मतलब ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था भाई, ऐसा सोचे भी नहीं थे कि ऐसा होगा। मतलब हो गया, चले गए दीपावली में घर। हम घर में फोन किया, सब कुछ गुस्सा हो गया, पापा को सब कुछ गुस्सा हो गया, क्योंकि भाई इतना लंबा जर्नी बस से ट्रैवल करना थोड़ा सा पड़ है। लेकिन क्या गाइस, फाइनली हमारी बस आती हुई बिहार घुस गए गाइस, बिहार घुस गए। वेलकम टू बिहार।